Hi kids, welcome to your SST class and I am your teacher and mentor Ananya and I am back with a new book that is Jellybean Journeys in Social Studies by Brainroot Publications. Children, today we shall begin with chapter number 4 and chapter number 4 is Realms of Earth. Clear? आज हम अर्थ के डिफरेंट डिफरेंट रिलीम्स के बारे में पढ़ेंगे, यानी अर्थ के डिफरेंट डिफरेंट बायोस्फेयर्स, लिथोस्फेयर्स, एटमोसफेयर, इन सब के बारे में जानकारी हासिल करेंगे. सो लेट्स बिगिन. व्हाट ऑल वी विल कवर इन दिस चैप्टर? वी आर गोइंग टू स्टडी व्हाट आर द डिफरेंट रिलीम्स ऑफ अर्थ, लिथोस्फेयर, एटमोसफेयर, हाइड्रोस्फेयर एंड बायोस्फेयर. हम इन सभी के बारे में आज के चैप्टर में जानेंगे. ओके, now see, look at the following pictures, answer the questions. What do these pictures represent? In pictures ko hame dekhna hai aur hame batana hai ki ye pictures hame kya kya batate hain. See, the first picture is of sky full of clouds. All right, next is a flowing stream and a beautiful weather with again dark clouds hovering in the clouds. Then we have a misty covered mountain. And lastly, we have snow-capped mountains. All right. So, ये सभी कहीं ना कहीं अलग अलग तरह के landscapes को describe कर रहे हैं. ठीक है? How are they interrelated? They are interrelated because somewhere they all are describing the landforms of earth. ठीक है ना? ये हमारे पृथ्वी के प्राकृतिक सौंदर्य को या प्रकृति को दर्शा रहे हैं. ठीक? आगे बढ़ते हैं. What are the realms of the earth? The four realms of the earth are lithosphere, biosphere, hydrosphere and atmosphere. All right? तो हमारे earth के, पृथ्वी के चार मुख्य realms हैं, जिनका नाम है lithosphere, then comes biosphere, then hydrosphere and then atmosphere. They are overlapping subsystems that hold all the mass, water, gases and living things that make up the planet. यानी ये चारों में ही हमारा पूरा पृथ्वी का सार है. इसी में सारा लैंड मास है, वाटर है और जितने भी लिविंग थिंग्स है, चाहे वो इंसान हो, पशु पक्षी हो या कोई भी हो, वो सभी इस लिविंग बींग का एक हिस्सा है. ऑल राइट, नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द फर्स्ट रिलीम, दैट इज लिथोस्फेयर. ठीक है, सबसे पहले हम लिथोस्फेयर के बारे में पढ़ेंगे. Now lithosphere is the solid crust or the hard top layer of the earth. ये जो हम earth surface देखते हैं, जो rock से बना है, जो काफ़ी tough और hard होता है, this is basically lithosphere. It is made up of rocks and minerals. ये किससे बना है? Rocks and minerals से. Okay? Lithosphere is the layer on which we live, जिस पर हम लोग रहते हैं या जीते हैं. The earth can be divided into three parts. अगर हम earth को cut करें तो हम देखेंगे कि earth के तीन layers हैं. ठीक है, अगर हम divide करें तो earth के तीन layers मिलेंगे. जो सबसे अंदर का part है, that is called core. यानी जो सबसे अंदर का crust है उसको हम core बोलते हैं और वो बहुत ज़्यादा गर्म रहता है. ठीक है, it's very very hot. उसके बाद middle part आता है जिसको हम बोलते हैं mantle. Okay? And the last is the crust. Crust वो part है, rocky part, जिसमें हम basically रहते हैं. जैसे for example, ये जितना भी हमारा land है वो सारा crust का part है. Clear? Lithosphere consists of crust and the thin upper layer of mantle. It is an irregular surface with various landforms. और crust के ऊपर अलग अलग तरह के सतह है, अलग अलग तरह के landforms है, और वो क्या क्या हैं? जैसे कि हमें इस पे पहाड़ भी मिलेंगे, प्लेटूज भी मिलेंगे, डेजर्ट भी मिलेंगे, प्लेन्स, वैलीज, सब कुछ ही हमें क्रस्ट के ऊपर देखने के लिए मिलता है. यानी धरातल जो है हमारी, वो हर जगह समान रूप से नहीं है, समतल नहीं है. कहीं पे ऊंचा है, कहीं पे नीचा है, कहीं पे ऊबड़ खाबड़ है. ठीक है ना, कहीं पे बहुत स्मूथ सरफेस है, कहीं पे बहुत हार्ड सरफेस है. तो डिपेंडिंग ऑन द रॉक्स अवेलेबल इन दैट पर्टिकुलर एरिया, ये डिफरेंस क्रिएट होता है. All right, now see, there is a beautiful structure given to explain the realms of earth. This is lithosphere, जिसके बारे में हम पढ़ चुके हैं. Atmosphere और hydrosphere के बारे में अभी हम पढ़ेंगे.
ये तीनों जब साथ में आते हैं तो एक जोन क्रिएट करते हैं, ठीक है। जब ये तीनों मिल जाते हैं तो एक जोन क्रिएट करते हैं जिसको हम बायोस्फेयर बोलते हैं, और इसी बायोस्फेयर में बेसिकली हम सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं। ऑलराइट, चलिए आगे बढ़ते हैं। द लिथोस्फेयर प्रोवाइड्स अस फॉरेस्ट, ग्रासलैंड फॉर ग्रेजिंग लैंड, फॉर एग्रीकल्चर, ह्यूमन सेटलमेंट्स एंड इज ऑल्सो रिच सोर्स ऑफ मिनरल्स। अभी जो लिथोस्फेयर है ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि सारा जो लैंड है लिथोस्फेयर के अंडर ही आ जाता है, और इसी पे हम फसल भी उगाते हैं, जो जानवर हैं हमारे वो भी ग्रेज करने जाते हैं यानी खाना खाने जाते हैं, ठीक है। हम अपना घर भी यहीं पे बनाते हैं, अपनी ज़रूरत की चीज़ें भी हमें इसी से मिलती हैं। विदाउट द मूवमेंट ऑफ टेक्टोनिक प्लेट्स नो माउंटेन रेंजेस एंड कॉन्टिनेंट्स वुड हैव बीन फॉर्म्ड ऑन अर्थ। अगर अर्थ के अंदर टेक्टोनिक प्लेट्स, जो डिफरेंट डिफरेंट प्लेट्स हैं अर्थ की, वो अगर मूव ना करती तो फिर ऐसे डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स हमें नहीं मिलते। जैसे माउंटेन्स है, कहीं पे रिवर्स है, कहीं पे प्लेन्स है, कहीं पे प्लेटूज हैं, कहीं पे वैलीज हैं, ये सब हमें मिल पाना मुश्किल होता। डू यू नो दैट 80% ऑफ द अर्थ सरफेस इज मेड अप ऑफ वॉल्केनिक सॉइल, दिस सॉइल इज़ वेरी रिच इन मिनरल्स। 80% ऑफ द अर्थ सॉइल, ये जो हमारे धरती पे जितना सॉइल है उसका 80% जो है वॉल्केनिक इरप्शंस के थ्रू मिला है हमें। वॉल्केनिक इरप्शन जब होता है तो यूजुअली लावा बाहर आता है मैग्मा के फॉर्म में, और फिर वो धीरे धीरे ठंडा होने के बाद धीरे धीरे रॉक्स और सॉइल फॉर्मेशन करता है। तो हमारा अर्थ का जो 80% सॉइल है वो इन्हीं वॉल्केनिक इरप्शंस का रिजल्ट है। ऑलराइट, और ये सॉइल जो है काफ़ी ज़्यादा रिच होती है डिफरेंट डिफरेंट मिनरल्स में। अब हम पढ़ेंगे द सेकेंड रिलीम ऑफ अर्थ, दैट इज हाइड्रोस्फेयर। अब बच्चों हाइड्रोस्फेयर जो वर्ड है वो आया है हाइड्रो से, क्लियर, वो आया है आपका हाइड्रो से, और हाइड्रो वर्ड का मतलब होता है वाटर, ठीक है। हाइड्रो वर्ड का मतलब है वाटर, यानी कि ये वाला जो स्फेयर है अर्थ का, ये वाला जो रिलीम है ये कम्प्लीटली पानी से डील करता है, ठीक है। द हाइड्रोस्फेयर इज टोटल क्वांटिटी ऑफ वाटर ऑन द प्लैनेट, यानी ये हमारी पृथ्वी पर जितना भी पानी है वो सारा मिलाकर हमारा हाइड्रोस्फेयर बनता है। इट इंक्लूड्स वाटर ऑन द प्लैनेट सर्फेस, अंडरग्राउंड एंड इन द एटमोसफेयर, यानी जो धरती के नीचे पानी है वाटर टेबल में वो, प्लस जो हमें दिखाई देता है नदी झरने तालाब इन सब में जो फ्लोइंग वाटर है वो, और इसके साथ जो पानी मॉइस्चर के फॉर्म में या वाटर वेपर्स के फॉर्म में एटमोसफेयर में यानी हवा में मिक्स है वो, ये तीनों फॉर्म्स में यानी लिक्विड गैसियस एंड सॉलिड, ये सारा फॉर्म जो पानी का है ये सब किस में आ जाता है, हाइड्रोस्फेयर में, ठीक है। द हाइड्रोस्फेयर ऑफ अ प्लैनेट माइट बी लिक्विड वेपर और आइस, इट कवर्स नियरली 71% ऑफ द अर्थ सरफेस, यानी हमारी पृथ्वी का जो पूरा अर्थ सरफेस है उसका 71% पानी से ही घिरा हुआ है। हेंस द अर्थ इज नोन एज ब्लू प्लैनेट, और क्योंकि इतना ज़्यादा पानी है पृथ्वी पे इसीलिए इसको नील ग्रह भी बोला जाता है, यानी ब्लू प्लैनेट भी बोला जाता है। द फर्स्ट लाइफ फॉर्म्स आर बिलीव टू हैव इवॉल्व्ड इन वाटर, एवरी लाइफ फॉर्म इज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन हाइड्रोस्फेयर। अब पानी का हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा महत्व है, कहावत भी है कि जल ही जीवन है, जल के बिना जीवन का संचार नहीं हो सकता, राइट। सो इसीलिए कहा जाता है कि हाइड्रोस्फेयर के बिना बाकी सारे स्फेयर्स जो हैं कुछ भी काम नहीं करेंगे, ऑलराइट। ये हमारा लाइफ का सपोर्ट सिस्टम है। वाटर इन द रिवर्स एंड ओशंस एवोपोरेट एज वाटर वेपर कंडेंसेस टू फॉर्म क्लाउड्स एंड प्रेसिपिटेट्स बैक टू अर्थ इन द फॉर्म ऑफ रेन, दिस साइकिल इज नोन एज द वाटर साइकिल। बच्चों आप सभी ने अपने बचपन की क्लासेस में ज़रूर पढ़ा होगा वाटर सर्किल के बारे में। हम सबको पता है कि वाटर जो है वो कंटिन्यूसली नेचर में मूव करता रहता है डिफरेंट फॉर्म्स में। क्या होता है, यूजुअली पानी जो है रिवर्स या ओशंस में से भाप बन के ऊपर उठता है, ठीक है। जो पेड़ पौधे होते हैं उनसे भी जो एक्सेस वाटर है वो भी क्या होता है, भाप बन के ऊपर जाता है। ये भाप धीरे धीरे ऊपर जाने के बाद क्या फॉर्म करते हैं, बादल फॉर्म करते हैं, ठीक है। और जब ये बादल काफ़ी हेवी हो जाते हैं,
बहुत ज़्यादा भारी हो जाते हैं तब ये बादल वापस से ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में यानी बारिश के फॉर्म में नीचे आते हैं। तो ये जो साइकिल है ना, पहले पानी का भाप बन के उड़ जाना, फिर बादल बन जाना, फिर बादल से रेन के फॉर्म में वापस धरती पर ही आकर गिरना, ये इस साइकिल को हम क्या बोलते हैं, वाटर साइकिल, ठीक है। और हमारी पृथ्वी पर वाटर का ये कंटिन्यूअसली साइकिल जो है चलता ही रहता है, इसी से पृथ्वी के सभी लोगों को पोषण मिलता है। ऑलराइट, तो हमें इस चीज़ को याद रखना है कि किस तरीके से रिवर्स और ओशन में से पानी भाप बन के उड़ता है, फिर वो धीरे धीरे ठंडा होकर छोटे छोटे ड्रॉपलेट से बादल बनाता है और फिर फाइनली बादल जो है प्रेसिपिटेट होता है। प्रेसिपिटेट का मतलब रेनफॉल के फॉर्म में नीचे आ जाना। ऑलराइट, इसी को हम क्या बोलते हैं, वाटर साइकिल। लेट्स मूव फर्दर। ये देखिए एक बहुत ही खूबसूरत सा डायग्राम दिया हुआ है जिससे आप समझ सकते हैं। अ ब्यूटिफुल डायग्राम विच इज एक्सप्लेन द वाटर साइकिल। नाउ सी, एज यू कैन सी फ्रॉम द ओशंस, जो मैं आपको ड्रॉ करके भी दिखा रही थी, ये देखिए ओशंस में से क्या हुआ, पानी गया, ठीक है। जो एक्सेस वाटर है ट्रीज में से वो भी वेपर के फॉर्म में ऊपर गया। इन्होंने ठंडा होने के बाद क्या फॉर्म किया, ये क्लाउड्स फॉर्म किए। जब ये क्लाउड्स बहुत ज़्यादा भारी हो जाते हैं और हैवी हो जाते हैं तब इनमें पानी जो है रुक नहीं पाता, फाइनली ये वापस से रेन की तरह धरती पर वापस आ जाते हैं प्रेसिपिटेशन के फॉर्म पे। ऑलराइट, और ये बारिश वापस से कहाँ जाती है, पेड़ पौधों में जाती है, ओशंस में जाती है, स्ट्रीम्स में जाती है, और ये साइकिल जो है निरंतर चलता ही रहता है। ऑलराइट, ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली चलता ही रहता है। ओके, अब हम पढ़ेंगे एटमॉस्फेयर के बारे में। व्हाट इज एटमॉस्फेयर? एटमॉस्फेयर इज द रिलीम ऑफ एयर, यानी हवा। हवा का सारा संतुलन एटमॉस्फेयर ही बना के रखता है, ठीक है। इट इज़ अ मिक्सचर ऑफ गैसेस। एटमॉस्फेयर इज़ अ मिक्सचर ऑफ डिफरेंट गैसेस, मतलब बहुत सारी गैसेस मिला के एटमॉस्फेयर बनता है। इट इंक्लूड्स नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर वेपर एंड वेरियस अदर गैसेस। द एटमॉस्फेयर सपोर्ट्स लाइफ ऑन द अर्थ। वी ब्रीद ऑक्सीजन प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर एंड कार्बन डाइऑक्साइड एनेबल्स द प्लांट्स टू प्रिपेयर द फूड। यानी ऑक्सीजन हम लोग लेते हैं सांस लेने के लिए, और CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट्स को चाहिए होता है ताकि वो अपना खाना बना सके फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के थ्रू। ऑलराइट, नाइट्रोजन जो कि 78% है हमारे एयर में, वो भी उतना ही ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन हमारी जो मिट्टी है उसको बहुत ज़्यादा रिच करता है मिनरल्स में, ठीक है। नाइट्रोजन ही हमारी सॉइल को जो है फर्टाइल बनाता है। ऑलराइट, सो एवरी पार्ट ऑफ एयर इज इक्वली एसेंशियल ऑन अर्थ। फॉर एग्जांपल, ऑक्सीजन से हम क्या करते हैं, ब्रीदिंग करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट्स को खाना बनाने में मदद करता है, और नाइट्रोजन क्या करता है, वो सॉइल को फर्टाइल बनाता है, ठीक है। लाइक द लिथोस्फेयर, द एटमोसफेयर टू हैज लेयर्ड स्ट्रक्चर। लिथोस्फेयर की तरह ही एटमोसफेयर के भी अलग अलग लेयर्स हैं। यानी अगर हम एटमोसफेयर को स्टडी करेंगे तो वेरियस लेयर्स ऑफ एटमोसफेयर वी कैन नो, ठीक है। अब एटमोसफेयर के डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स क्या क्या हैं, पहला है ट्रोपोस्फेयर, फिर है स्ट्रेटोस्फेयर, फिर है मेसोस्फेयर, देन कम्स द थर्मोस्फेयर, और लास्ट में है एक्सोस्फेयर। ऑलराइट, आइए इसका एक डायग्राम देखते हैं। दिस इज द डायग्राम विच रिप्रेजेंट्स द लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर। अब ये हमारी पृथ्वी है, और पृथ्वी के बाहर जो है एक प्रोटेक्टिव लेयर है, ठीक है। पृथ्वी के बाहर क्या है, एक प्रोटेक्टिव लेयर है। ये जो लेयर ऑफ अर्थ पृथ्वी के बाहर रहती है, यही डिफरेंट लेयर्स में है, ठीक है। और उन लेयर्स को हमने इस तरह से मैग्नीफाई करके दिखाया है।
तो जो सबसे पांच इम्पोर्टेंट लेयर्स हैं वो क्या क्या हैं? ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। अब जो धरती के पास जो सबसे पहला जो लेयर है वो है आपका ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। फिर आता है हमारा स्ट्रेटोस्फेयर, उसके बाद आता है मेसोस्फेयर। मेसोस्फेयर में मीटियोर्स और शूटिंग स्टार्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। जब हम बोलते हैं ना कि तारा टूटा है, तो ये मीटियोर्स इस स्फेयर में से एंटर करते हैं। उसके बाद हम आएंगे थर्मोस्फेयर में, और लास्ट है आपका एक्सोस्फेयर, ठीक है, यानी स्पेस। क्लियर? सो ये सारे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। एक चीज़ का याद रखिए, ये जो ट्रोपोस्फेयर आपका, यहाँ पे हमारे एरोप्लेन्स फ्लाई करते हैं। क्लियर? यहाँ पे हमारे एरोप्लेन्स फ्लाई करते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे फाइनली बायोस्फेयर के बारे में। मैंने आपको पहले ही बताया था बच्चों कि तीनों जो हमारे स्फेयर्स हैं, लिथोस्फेयर, बायोस्फेयर एंड हाइड्रोस्फेयर, जब वो तीनों आपस में मिल जाते हैं तो फिर वो एक जोन बनाते हैं। इस जगह पे ये तीनों मिल रहे हैं, मतलब तीनों चीज़ें एक साथ अवेलेबल है, ठीक है। मान लो ये है आपका लिथोस्फेयर, ये है हाइड्रोस्फेयर और ये है एटमोस्फेयर। तो जब ये तीनों एक जगह पे मिल जाते हैं तो ये जो जोन है जहाँ पे ये मिल रहे हैं, इसको हम बोलेंगे बायोस्फेयर, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे हम? इसको हम बोलेंगे बायोस्फेयर। एंड एज यू कैन सी, बायोस्फेयर इज द स्फेयर जहाँ पे पूरी जो है ह्यूमन लाइफ या लिविंग ऑर्गेनिजम्स थ्राइव करते हैं या एग्जिस्ट करते हैं। बायोस्फेयर इज मेड अप ऑफ द पार्ट्स ऑफ द अर्थ वेयर लाइफ एग्जिस्ट, या जहाँ जीवन संभव है। इट कंसिस्ट ऑफ ऑल द लिविंग थिंग्स ऑन अवर प्लैनेट, जितने भी जीव जंतु हैं वो सभी इसी बायोस्फेयर में आपको मिलेंगे। दिस इज अ स्फेयर विच इंटरैक्ट्स विद ऑल अदर स्फेयर्स एंड डिपेंड ऑन देम फॉर सर्वाइवल। ये अकेला एक ऐसा स्फेयर है जो कि बाकी तीनों स्फेयर्स पे निर्भर करता है। बाकी तीनों स्फेयर्स की इसे ज़रूरत है एग्जिस्ट करने के लिए। लिथोस्फेयर भी चाहिए, धरती चाहिए हमको, ठीक है ना, खाना उगाने के लिए भी, घर बनाने के लिए भी, रहने के लिए भी। पानी की बहुत ज़रूरत है, पानी के बिना हम जी नहीं सकते और हवा के बिना भी हम सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए बायोस्फेयर को बाकी तीनों रिलीम्स का बहुत ज़रूरत है, और वो बाकी तीनों रिलीम्स पर डिपेंडेंट है। क्लियर है? साइंटिस्ट बिलीव दैट बिटवीन 3 मिलियंस एंड 30 मिलियंस स्पीशीज माइट एग्जिस्ट ऑन अर्थ, बट वी हैव बीन एबल टू आइडेंटिफाई ओनली 1.3 मिलियन स्पीशीज टिल डेट। अब रिसर्चर्स और वैज्ञानिक जो हैं उनका ये मानना है कि अर्थ पे शायद ऑलमोस्ट 30 मिलियन डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी ऑफ स्पीशीज़ हैं, यानी अलग अलग भिन्न प्रकार की प्रजातियां हैं, लेकिन अभी तक उसमें से सिर्फ हम 1.3 मिलियन स्पीशीज ही एक्चुअली ढूंढ पाए हैं। ऑल दो बायोस्फेयर इज स्मॉलर देन ऑल अदर स्फेयर्स ऑफ अर्थ, येट इट हैज़ बीन इंस्ट्रूमेंटल इन ब्रिंगिंग अबाउट द चेंजेस इन अदर स्फेयर्स। बायोस्फेयर दूसरे स्फेयर्स की तुलना में सबसे ज़्यादा छोटा है, लेकिन फिर भी बायोस्फेयर का इम्पैक्ट बाकी स्फेयर्स पे बहुत ज़्यादा है। द प्रेजेंट एटमोसफेयर फॉर एग्जाम्पल इज़ अ रिजल्ट ऑफ केमिकल एक्टिविटीज़ कैरीड आउट बाई लिविंग थिंग्स। आजकल का एटमोसफेयर कैसा है? हवा जो है वो पॉल्यूटेड है ना, दूषित होती जा रही है। हमारे आसपास का वातावरण काफ़ी दूषण से भरा हुआ है, हवा जो है बहुत साफ नहीं है। तो ये जो एटमोसफेयर में चेंजेस आ रहे हैं किसकी वजह से है? ये हम ह्यूमन बींग्स की वजह से हैं, क्योंकि हम लोग जो है ध्यान नहीं रखते और काफ़ी ज़्यादा केमिकल्स, काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूशंस जो है एटमोसफेयर में रिलीज करते हैं। द फॉसिल फ्यूल इन द लिथोस्फेयर इज फॉर्म बाई द डिकम्पोजिशन ऑफ डेड ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। जो लोग, जो एनिमल्स, प्लांट्स या फिर लिविंग ऑर्गेनिजम्स मर जाते हैं, वो रॉक्स में दब जाते हैं कई बार, या उनको मिट्टी में दबा दिया जाता है, तो स्लोली एंड ग्रेजुअली ये धीरे धीरे फॉसिल फ्यूल्स में टर्न हो जाते हैं। एनी एडवर्स इम्पैक्ट ऑन एनी ऑफ इट्स कंपोनेंट डिस्टर्ब्स द फंक्शनिंग ऑफ एंटायर बायोस्फेयर। हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हमारा कोई भी काम अगर ठीक नहीं होगा तो फिर वो हमारे पूरे
अर्थ के संतुलन को बिगाड़ के रख देगा. फॉर एग्जाम्पल द डिफॉरेस्टेशन डिस्ट्रॉयज द हैबिटेट ऑफ एनिमल्स लिविंग इन द फॉरेस्ट. ये जो हम अपनी ज़रूरत के लिए पेड़ काटते रहते हैं, बिना सोचे समझे पेड़ काट देते हैं, इसकी वजह से जो पशु पक्षी हैं या वन्य जानवर है जिनका घर है जंगल, उन्हें अपने घर से हाथ धोना पड़ता है ना. जब जंगल ही नहीं रहेंगे तो पशु पक्षी कहाँ रहेंगे. इसी वजह से अब पेड़ पौधे नहीं होंगे तो फिर क्या होगा, संतुलन बिगड़ेगा, बाढ़ आएगी, मिट्टी जो है रुकेगी नहीं, सॉइल फर्टाइल नहीं रहेगी, बंजर हो जाएगी ज़मीन. सो इसीलिए वी नीड टू बी वेरी वेरी केयरफुल. दैट्स वाई वी मस्ट प्रोटेक्ट ऑल द कॉम्पोनेंट्स ऑफ बायोस्फीयर फ्रॉम हार्म. दिस विल बी बेनिफिशियल फॉर अस एंड अवर अर्थ टू. हमें बहुत ध्यान रखना चाहिए कि हमें बहुत जिम्मेदारी के साथ सारी धरती या सारी पृथ्वी का ध्यान रखना चाहिए. अब हम पूरी पृथ्वी का ध्यान तो रख नहीं सकते, इसीलिए और ज़रूरी हो जाता है कि हम अपने आसपास के वातावरण को अच्छे से देखें और उसकी अच्छी तरीके से देखभाल ना करें. जितना हो सके प्रदूषण को कम करें, जितना ज़रूरत हो उसी हिसाब से प्रकृति का इस्तेमाल करें, ओवर एक्सप्लॉयटेशन ना करें, ठीक है. So now it's time to overgo through what are the important topics that we covered in this chapter. कुछ important word meanings हैं जिनके बारे में हमने पहली बार नाम सुना या जिनके बारे में हमें पता नहीं था, आइए उनको एक बार और देख लेते हैं. Plateau, a flat elevated landform that rises sharply above the surrounding area on one least side. यानी एक ऐसा लैंडफॉर्म जो कि थोड़ा सा उठा हुआ है अपने पास के लैंड से, ठीक है. वाटर वेपर यानी भाप, जब हम वाटर को गर्म करते हैं तो वो भाप बन जाता है, इसी भाप को हम जो है वाटर वेपर बोलते हैं. वाटर का गैसियस फॉर्म, गैस के फॉर्म में जब वाटर बदल जाता है उसको हम वाटर वेपर बोलते हैं. डिकम्पोजिशन यानी सड़ जाना, ठीक है. डिकम्पोजिशन इज द प्रोसेस ऑफ ब्रेकिंग डाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर इंटू इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेज सो दैट दे कैन बी reused. यानी जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेज है वो धीरे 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 छोटे छोटे पार्टिकल्स में बढ़ जाते हैं और फाइनली वो मिट्टी में मिल जाते हैं सो दैट उनसे दोबारा कुछ यूज़ किया जा सके. डिफॉरेस्टेशन द पर्पज़ ऑफ क्लियरिंग अ फॉरेस्टेड लैंड, यानी जंगल को काट देना, यानी जंगल में जो पेड़ हैं उनको कट करके क्लियर कर देना, इसको हम डिफॉरेस्टेशन बोलते हैं. अब नाउ इट्स टाइम टू लुक ओवर वॉट ऑल इम्पॉर्टेंट थिंग्स वी केम टू नो आफ्टर स्टडिंग दिस पर्टिकुलर चैप्टर. सो द फर्स्ट पॉइंट वी केम टू नो इज दैट अर्थ हैज़ फोर मेजर रिलीम्स. देन लिथोस्फेयर इज द लेयर ऑन विच वी लिव. हाइड्रोस्फेयर कवर्स नियरली 71% ऑफ द अर्थ एंड बायोस्फेयर इज स्मॉलर देन ऑल द अदर थ्री रिलीम्स ऑफ द अर्थ, ठीक है ना. बायोस्फेयर जो है बाकी सारे स्फेयर से सबसे छोटा है. ओके चिल्ड्रन, सो विद दिस वी आर डन विद द चैप्टर. नाउ इट्स टाइम टू प्रोसीड टूवर्ड्स द एक्सरसाइजेस. तो अब हम एक एक करके एक्सरसाइजेस करेंगे. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. द फर्स्ट एक्सरसाइज सेज चूज द करेक्ट ऑप्शन. द फर्स्ट क्वेश्चन, द इनरमोस्ट पार्ट ऑफ अर्थ इज कॉल्ड क्रस्ट, मेंटल, कोर या वॉटर. इनर मोस्ट पार्ट, सबसे अंदर सबसे गर्म जो रहता है वो है कोर, ठीक है. नेक्स्ट सेकेंड वन, नियरली 78% ऑफ अर्थ सरफेस एटमोसफेयर कंसिस्ट ऑफ नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, अदर गैसेस. अगर हम एटमोसफेयर की बात करें तो उसमें 78% है नाइट्रोजन, ठीक है. थर्ड डैश कंसिस्ट ऑफ ऑल द लिविंग थिंग्स ऑन अवर प्लैनेट. कौन सी जगह पे सारे लिविंग थिंग्स रहते हैं, लिथोस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर, एटमोस्फेयर, बायोस्फेयर. सो बायोस्फेयर में सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, ठीक है. फोर्थ, द अर्थ कैन बी डिवाइडेड इनटू डैश रिलीम्स ऑफ सेयर्स. अर्थ को हम कितने रिलीम्स में बांट सकते हैं, चार. सो फोर इज द करेक्ट ऑप्शन. आई होप दैट यू हैव डन दीज एक्सरसाइजेस. ऑलराइट, चलिए आगे बढ़ते हैं. नाउ वी हैव फिल इन द ब्लैंक्स. So let's begin. Fill in the blanks करेंगे. Dash is the layer on which we live, जिस पर हम रहते हैं. So lithosphere, ठीक है. This is the first. So lithosphere. All right. Lithosphere.
Next, as 71% of Earth covered with water, so it is known as a blue planet. पानी बहुत ज़्यादा है इसीलिए हम इसे ब्लू प्लैनेट भी बोलते हैं, क्योंकि पानी का रंग जब हम पृथ्वी को ऊपर से देखते हैं स्पेस से तो वो ब्लू नज़र आता है. ठीक है, दैट इज़ व्हाई इट इज़ नोन एज अ ब्लू प्लैनेट. थर्ड, डैश इज़ अ मिक्सचर ऑफ मेनी गैसेस. एयर इज़ द मिक्सचर ऑफ मेनी गैसेस और हम यहाँ पे लिखेंगे एटमोसफेयर. ठीक है, एटमोसफेयर में ही एयर है, सो दिस इज़ द मिक्सचर ऑफ मेनी गैसेस. फोर्थ, वाटर वेपर इज वाटर इन वेपर फॉर्म. ऑल राइट, और यू कैन से बेटर टू राइट गैसियस फॉर्म. क्लियर. नेक्स्ट, फिफ्थ वन, वी मस्ट डैश ऑल द कॉम्पोनेंट्स ऑफ बायोस्फेयर फ्रॉम हार्म. सो वी मस्ट सेव, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम सारे कॉम्पोनेंट्स को बचा सके. ठीक है, ऑल राइट. नाउ लेट्स मूव टू सी एक्सरसाइज, दैट इज स्टेट वेदर द स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स. क्या ये स्टेटमेंट सही हैं या गलत हैं. फर्स्ट वन, द फोर रिलीम्स ऑफ द अर्थ आर मास, वाटर, गैस एंड लिविंग थिंग्स. क्या फोर रिलीम्स ये हैं. अगर हम ध्यान से देखें बेटा तो ये इंटरप्रिटेशन तो इसी का है. मास का मतलब लैंड, वाटर का मतलब हाइड्रोस्फेयर, गैस का मतलब एयर और लिविंग थिंग्स का मतलब बायोस्फेयर. बट यहाँ पे एग्जैक्टली नाम नहीं दिया हुआ है. ठीक है, सो इसीलिए हम इसको फॉल्स करेंगे. वी विल राइट इट फॉल्स. नेक्स्ट, लिथोस्फेयर इज मेड अप ऑफ रॉक्स एंड मिनरल्स. यस, दिस इज ट्रू. थर्ड, द सन इज ऑल्सो नोन एज अ ब्लू प्लैनेट. नो, दिस इज फॉल्स, ये गलत है. सन को हम ब्लू प्लैनेट नहीं बोलते, हम अर्थ को ब्लू प्लैनेट बोलते हैं. ये यहाँ पे गलत है. ऑल राइट, फोर्थ वन, एटमोसफेयर इज अ रिलीम ऑफ एयर. यस, दिस इज एटमोसफेयर इज नॉट अ रिलीम ऑफ एयर एग्जैक्टली, बट एटमोसफेयर हैज एयर. एटमोसफेयर इज नॉट अ रिलीम ऑफ एयर, एटमोसफेयर डज हैव एयर. तो वी कैन से इट इज ऑलमोस्ट ट्रू, इट इज अ मेन रिलीम ऑफ अर्थ, बट दिस कंसिस्ट ऑफ एयर. सो येस, वी विल से दैट दिस इज ट्रू. नेक्स्ट, द फॉसिल फ्यूल इन द लिथोस्फेयर इज फॉर्म बाई डिकम्पोजिशन ऑफ डेड ऑर्गेनिजम्स. सो येस, अगेन इट इज ट्रू. क्लियर, आई होप that you have noted down all the answers and you have understood these exercises properly. So with this, we are done with your fourth chapter from your jelly bean journeys. I hope that you have understood the concept quite well and enjoyed the session too. I will again meet you soon with a new video where we would unreveal something more interesting and innovative. All right, so stay tuned for the upcoming video. Bye bye and take care.